Good morning. This is your second part of your mechanical engineering lab 2 of experiment number 1. Experiment number 1 second part. This is experiment number 1 is your study about 4-stroke, 2-stroke, 4-stroke, petrol and diesel engine. This is your about study of your cross section model of 4-stroke single cylinder diesel engine. The various parts are this is your cylinder. This part is your cylinder. This is your piston. This is your connecting rod. This is your crank. Crank and connecting rod are connected by the crank pin. This is your crank pin, and this shaft, which is rotate. This shaft is called crankshaft. And various gearing arrangement are there for controlling the different valves and fuel pumps. Inside here, cam and fluid, which is controls the inlet and exhaust valve as well as fuel pump. Then this is your fuel injector for diesel engine. This is your fuel injector. This is your fuel pump. This is your fuel pump, which is controlled by the cam and fluid. And this is your inlet valve. This is your exhaust valve. This is your inlet manifold. This is your exhaust manifold, and this is your push rod. Two numbers are push rod. Okay, and these are the fins which are used to air cooling purposes रे एटा यूज होइछि जोडा fins गुडा अछि for water cooling. This is your radiator. This is used for water cooling. And then next part is your here the flywheel. Flywheel is here, which is controls the mean speed of the engine or fluctuation of energy को जोड़ा जे reduce करछि सेटा होछि हमर flywheel डाइट यूज होइछि. This is your flywheel, which is maintain the fluctuation of energy or controls the mean energy of the engine cylinder. This is your clutch plate. Then discuss about your function of the diesel engine. सिलिंडर भीतर इनसाइड होउछि कोन एडा होउछि हमर सिलिंडर कहउछंती. ए सिलिंडर भीतर पिस्टन टा कोन करछि रेसिप्रोकेट करछि. रेसिप्रोकेट को पर्यंत करछि. दिस इज योर बॉटम डेड सेंटर. दिस इज योर टॉप डेड सेंटर. बॉटम डेड सेंटर रु टॉप डेड सेंटर पर्यंत कोन करछि पिस्टन टा टू एंड फ्रो मोशन करछि. दिस लेंथ इज कॉल्ड स्ट्रोक. This length is called stroke, and total volume which is piston is sweep is called swept volume. इटा 4-stroke इंजिन जेहेतु आम गोटे स्ट्रोक कहले कौन हो पिस्टन जो बॉटम डेड सेंटर रु टॉप डेड सेंटर जाऊँगी यहाँ गोटे स्ट्रोक. नेक्स्ट जो कौन कर टॉप डेड सेंटर रु बॉटम डेड सेंटर को आउ गोटे स्ट्रोक कंप्लीट कर. 4-stroke इंजिन केस रे गोटे साइकिल कंप्लीट करने पिस्टन टाक कौन करा पड़ो दुई थर टॉप अप पोजिशन को जीव आ दुई थर डाउन आस मैंने पिस्टन टा 4 थर मूव कर. 4-stroke इंजिन यही समय से कौन कर 4टा एक प्रोसेस कंप्लीट करमी कौन कंप्लीट कर देखा. बर्तमान ये देखा ये पिस्टन टा बर्तमान टॉप डेड सेंटर में अच्छी. यही कंडीशन रे कौन कर तार सक्शन टा स्टार्ट कर. सक्शन केम स्टार्ट कर पिस्टन जो डाउनवर्ड मूवमेंट करुच्ची से टाइम आम देखा इनलेट भाल्वटा कौन कर प्रेस होता कौन कर देखा सक्शन स्टार्ट हो इनलेट भाल्व को आम लक्ष्य रखा. इनलेट भाल्वटा हूँ प्रेस होकर कौन कर फ्रेश एयर इनसाइड द इंजिन सिलिंडर को एंट्री कर डीजेल इंजिन रे एंट्री कलापर भाल्वटा बर्तमान कौन हो क्लोज हो गला. क्लोज है से टाइम आम देखा यहाँ कंप्रेशन टा स्टार्ट हो. पिस्टन टा कौन कर बॉटम डेड सेंटर टॉप डेड सेंटर को गला. यहाँ कंप्रेशन हो गला.
तापर यही टाइम रे आमर काम कौन कर फ्यूएल कौन कर इंजेक्ट कर थ्रू फ्यूएल इंजेक्टर जो कंबशन स्टार्ट हो एक्सपेंशन स्ट्रोकटा स्टार्ट हो एक्सपेंशन स्ट्रोक कौन पिस्टनटा टॉप डेड सेंटर बटम डेड सेंटर पर्यंत आसीगला तापर कौन हम ए एग्जस्ट स्टार्ट हम एग्जस्ट जो स्टार्ट हम आम देखा एग्जस्ट भाल्वटा कौन हो प्रेस हो एग्जस्ट भाल्वटा प्रेस है तो यही बाट देरी एग्जस्ट गैसटा कौन करना आउट हो इंजिन सिलिंडर जो आम कौन करपटे आउट होपर बर्तमान कौन करना एग्जस्ट हो सारा सक्शन स्टार्ट हो वे आम चारिटा स्ट्रोक चारिटा प्रोसेस कंटिन्यू कंटिन्यू कलापर कौन कर पावर प्रोडक्शन हो पावर स्ट्रोक कहले आम एक्सपेंशन स्ट्रोकटा आम कहते कौन ना पावर स्ट्रोक जो कि आम पावरटा प्रोडक्शन हो कौन हो देखिपर एवं जो पावर प्रोडक्शन पर आम इंजिनटा को कूलिंग करार अच्छे इंजिनटा को आम कूलिंग दुईटा वे कर कौन ना गोटे ये बोथ वे हो गोटे हूँ ऑयल कूलिंग कराऊँ आ गोटे एयर कूलिंग कराऊँ एयर कूलिंग रे कौन कर फिन्स देकर जो फ्रेश एयरटा जाऊँ एयरटा कौन कर आटमोस्फेरिक एयरटा फिन्स दे गला बेले से इंजिन किसी कूलिंग करुँच गोटे पार्ट कौन कराऊँ आई यार भितर आम कौन कराई ना ग्रुप सब अच्छे यही ग्रुप भीतर देकरी आम कौन कर ऑयल कूलिंग गोटे कर ऑयल टैंक लगे ये गोटे ऑयल पंप थ्रू रे यहाँ हूँ गोटे ऑयल लगी आम इंजिन ऑयल ये एंट्री कराऊँ कूलिंग ऑयल कूलांट से कूलांट ऑयलटा कौन करपटे देकरी आम कौन कर हूँ आउट हो माने यहीपटे आसूँ आसिक कौन करपटे एंट्री करपटे एंट्री कर जाऊँ ना यही इंजिन सिलिंडर चारिपाखे जो फिन्स जैकेट अच्छे ये जैकेट भितर एंट्री कर जैकेट्रु हिटटा रिमूव करी पुणी कौन करपटे आउट हो से ऑयलटा पुणी बाहर की आसिक कौन कर बाहर की आसी पुणी ये एंट्री करुँच बाहर की आसी एंट्री कर जाऊँगी कला से कौन कर हाँ यहाँ तो जाऊँ कौन कर कूलिंग होता भर एंट्री करपट बाट दे ऑयलटा ये आसूँ आसला कूलिंग हो फिन्स कूलिंग होगी बाट दे एंट्री कर सिलिंडर भितर को एंट्री कलापर ये पुणी एंट्री कर ये आउट हो पुणी आसो ता रिजर्वर ये वे से कौन कर कंटिन्यूअसली इंजिन ऑयल द्वारा यहाँ कूलिंग हो कौन हो ना यहाँ हूँ आम जानते ये भितरटा को आम कौन कहते पार्टा को आम कहते कौन आमर क्रैंक केस ये क्रैंक केस भितर ये क्रैंक केस जो भितर पार्ट अच्छी से भितर कौन ना इंजिन ऑयलटा स्टोर होकर रुए यहाँ जनरल आम कट सेक्शन देखी यहाँ क्लोज होगी थाए आम इंजिन ऑयल जो चार्ज करते कौपटे ना यहीपटे इंजिन ऑयलटा को ये ओपन करके इंजिन ऑयलटा को भितर एंट्री करती इंजिन ऑयलटा भितर सम्प रिजर्व होगी थाए जोटा कि इंजिन ऑयल कौन ना आपको लुब्रिकेशन कराए क्या ना पिस्टन सिलिंडर ये दी साइड की लुब्रिकेशन करेब आ कौन कर आज वेल एज ये जो गियरिंग अरेंजमेंट अच्छी सब जो मुविंग पार्ट अच्छे ताकू लुब्रिकेशन करेब आउ आम देखिपर पिस्टन देहरे कौन हो ना आमर दीटा रिंग अच्छी यहाँ गोटे पिस्टन रिंग तले गोटे रिंग दीटा रिंग्र काम कौन ना गोटे ऊपर रिंगटा कौन करे ना एयर टाइट करे भितर जो कंबशन गैसटा जो बाहर आसे सेटा को माने क्रैंक केस भितर को छाड़े ना से साढ़े टाइट कर सील करके रखे तलटा कौन ना ऑयल सील ऑयल जो इंजिन ऑयल भितर इंजिन क्रैंक केस भितर जो इंजिन ऑयल अच्छी सब बेले कंटिन्यूअसली जो रोटेट कर इंजिन ऑयलटा भितर को कौन कर ना ये क्रैंक द्वारा थ्रो हो साइड गुड़ाक लुब्रिकेशन कर तो लुब्रिकेशन कला ये जो ये अच्छी आम रिंगटा ये कौन कर क्लीन करके पुणी पोछिकी आनी भितर सम भितर को नहीं आसो मैंने आ भितर क्लीन कर भितर इंजिन ऑयलटा जमी सिलिंडर भितर न रही कौन हम आम कम्प्लीटली कम्बशन हबार प्रोब्लेम कर आमर टाइम रे कम्बशन हो पारे फ्यूएलटा तो ताकू कंट्रोल करने आम इंजिन ऑयलटा क्लीन कर ये वे आम कौन हो यहाँ पार्क करुँच डीजेल इंजिनटा आईटा देखिए आम कौन जोटा आम लगे फ्यूएल टैंक आगे डीजेल फ्यूएल एंट्री हम डीजेल फ्यूएल कौन करे जनरली डीजेलटा कौन कर ये जीव ये गलापर ये गोटे फिल्टर लगी यहाँ हूँ फ्यूएल फिल्टर कहती डीजेल फिल्टर कहती ये डीजेल फिल्टर रे डीजेलटा फिल्ट्रेशन होगी कौन कर एंट्री कर कौटी ना ये आसिक फ्यूएल पंप को कनेक्शन अच्छे यहाँ आसिक देखिए तो ये पाइपटा फिल्टर आसी फ्यूएल पंप रे कनेक्शन होती जो फ्यूएल पंप कौन कर
फ्यूलटा को हाई प्रेसर रे छाड़ो कौटिना इंजेक्टर को इंजेक्टर रे आम कौन फ्यूलटा फाइन ड्रपलेट रे इंजेक्ट हम इंजिन सिलिंडर भितर आफ्टर कंप्लीशन प्रोसेस। तो ये भाव में यहाँ कौन कर फंक्शन कर दिस इज ऑल अबाउट योर कौन ना डीजेल इंजिन फंक्शनटा फर्स्ट डीजेल इंजिन आम जो पेट्रोल इंजिन कह पेट्रोल इंजिन में सेम प्रोसेस कंटिन्यू करुँची डिफरेन्स कौन अच्छी ना आम जो फ्यूएल पंप फ्यूएल इंजेक्टर लगी से जगह खाली यूज हो कौन ना आम गोटे स्पार्क प्लग यूज हो फ्यूएल इंजेक्टर किसी यूज ही ना से जगह कौन यूज हो गोटे कार्बोरेटर यूज हो जो कार्बोरेटर फंक्शन कौन एयर फ्यूएल मिक्सचरटा इंजिन सिलिंडर भर इनलेट कर जो इन करता फ्रेश एयर इन करता तो पेट्रोल इंजिन केस रे एयर फ्यूएल मिक्सचरटा एंट्री कर इंजिन सिलिंडर भर को आउ जो इग्निशन किए कर स्पार्क प्लग कर सेटा आम कहते स्पार्क इग्निशन यहाँ हूँ कंप्रेशन इग्निशन इंजिन कहीं एयरटा कंप्रेस होता द्वारा टेम्परेचरटा हाई टेम्परेचर से रेज कर जहाँद्वारा कि फ्यूएलटा कंबसन कर सफिसीयंट हो कहीं ना डीजेल इंजिन में आम कौन करते ना क्लीयरेंस वॉल्यूमटा बहुत कम थाए सिलिंडर पिस्टन भर क्लीयरेंस वॉल्यूम बहुत कम थाए कि पेट्रोल इंजिन में क्लीयरेंस वॉल्यूमटा टी अधिका थाए आम जानते कंप्रेशन रेशियोटा पेट्रोल इंजिन केस होते ना आमर 14 पाखापाखि थाए 12 ରୁ 14 ଭିତରେ ଥାଏ କିନ୍ତୁ ଡିଜେଲ ଇଞ୍ଜିନ୍ କ'ଣ 17-18 ଭଳିଆ କମ୍ପ୍ରେସନ୍ ରେସିଓଟା ଥାଏ କାହିଁକି ନା ତା'ର କ୍ଲିୟରେନ୍ସ ଭଲ୍ୟୁମଟା ବହୁତ କମ୍ ଥାଏ ସେଥିପାଇଁ ସଫିସିଏଣ୍ଟ ହେଇଯାଏ। ତେଣୁ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ।